والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُم مُّلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. یہ سورۃ بقرہ کا چوتھا رکوع ہے. کل گزشتہ کے درس میں بنی اسرائیل سے متعلق ہمارے سامنے کچھ باتیں آئی تھیں. خاص طور سے اللہ نے بنی اسرائیل کو ایمان کی دعوت دی اس لیے کہ یہ اہل علم کہلاتے تھے. ان کو اپنی نعمتیں یاد دلائی تاکہ یہ اللہ کی نعمتیں یاد کر کے کم سے کم اللہ کا احسان جان کر اپنے وعدے کو پورا کرنے والے بن جائیں. تو کل کے درس میں ان کو ایمان بالقرآن کی دعوت تھی کہ تم قرآن پر ایمان لے آؤ، اور قرآن پر ایمان در حقیقت اللہ پر، اس کے رسول پر بھی ایمان تھا. اور ان کو یہ سبق، یہ تعلیم دی کہ تم حق کو چھپاؤ مت، حالانکہ تم حق کو اچھی طریقے سے جانتے ہو. آج اللہ تبارک و تعالی نے، یعنی آج کی ان آیتوں کے اندر، ان کو دعوت دی ہے اعمال کی کہ تم ایمان لے آؤ، اور ایمان لانے کے بعد اقیم الصلاۃ واتو الزکاۃ، نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، ورکعوا مع الراکعین، اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. یہ اعمال کی دعوت. اور ہم سب جانتے ہیں ایمان کے بعد اسلام میں سب سے اونچا عمل وہ نماز کا ہے. ایمان کے بعد اسلام میں سب سے اونچا عمل نماز کا ہے، اس لیے فرمایا کہ تم ایمان لے آؤ اور نماز قائم کرو. ہم نے گزشتہ کبھی عرض کیا تھا، آپ قرآن پڑھتے جاؤ تو ایک یا دو جگہ آپ کو ملے گا کہ نماز پڑھو، ورنہ پورے قرآن کے اندر جہاں بھی اللہ نے نماز کا تذکرہ کیا ہے وہ اسی انداز میں کیا ہے کہ نماز قائم کرو. آج کا پارہ جو تلاوت کیا گیا ہے، جس میں اللہ نے نماز کا ایک فائدہ بیان کیا ہے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز آدمی کو بے حیائی سے، بری باتوں سے روکتی ہے. اور اللہ قرآن کے اندر فرماتے ہیں جگہ جگہ نماز قائم کرو. ہم دیکھتے ہیں اس زمانے کے اندر کتنے لوگ ہیں، اگرچہ کم ہیں، جو نماز تو پابندی سے پڑھتے ہیں لیکن ان کی برائیاں ان سے نہیں چھوٹتی. ہر قسم کی برائیاں، ظاہری اور باطنی. ظاہری جیسے نگاہ کی برائی، نگاہ کا گناہ، اور اس طریقے سے جھوٹ زبان کا گناہ. اور باطنی جیسے کینہ، بغض، حسد، یہ ساری چیزیں بھی اس نمازی کی نماز پڑھنے کے باوجود بھی نہیں چھوٹ رہی ہے. حالانکہ اللہ کے نبی اور قرآن کہتا ہے کہ تم نماز پڑھو، تمہاری برائیاں چھوٹ جائے گی. تو کیا وجہ ہے کہ نماز پڑھنے کے باوجود برائیاں نہیں چھوٹ رہی ہیں؟ مفسرین نے اس کی سب سے بڑی وجہ لکھی ہے کہ ہم اصل میں نماز پڑھتے تو ہیں لیکن نماز قائم نہیں کرتے ہیں. اس وقت سب سے زیادہ ضرورت امت پر اس محنت کی ہے کہ امت نماز قائم کرنے والی بنے. قائم کے معنی لغوی آتے ہیں بالکل سیدھا، درست کھڑا ہونا. نماز کے ساتھ جب اس کی نسبت ہوتی ہے تو اس کے معنی آتے ہیں نماز کو اس کے اصلی وقت میں، مستحبات، واجبات، فرائض، سنتیں، ان تمام چیزوں کی رعایت رکھتے ہوئے مسجد میں آ کر تکبیر اولا کے ساتھ نماز پڑھنا، یہ ہے نماز کا قائم کرنا. وضو میں جب بیٹھیں تو اس کو یہ دھیان ہو
कि मैं अल्लाह के दरबार में जा रहा हूँ। जब नमाज के लिए मस्जिद में कदम रखे तो ये ध्यान हो कि ये अल्लाह का घर है, इसमें अल्लाह की तजल्लियात मुझे हासिल होने वाली है। जब अल्लाहु अकबर की सदा माने तो दुनिया व माफिया से बेखबर हो जाए कि मैं थोड़े से वक्त के लिए आया हूँ मस्जिद में, अब मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरा कारोबार, इन सब को मैंने पीछे छोड़ दिया। फिर उसके बाद नमाज में सूरह फातिहा जब पढ़े तो ध्यान लगाकर पढ़े कि मैं अल्लाह की तारीफ कर रहा हूँ, अल्लाह से हिदायत की दुआ मांग रहा हूँ, गुमराही से बचने की दुआ मांग रहा हूँ। फिर उसके बाद कोई सूरत मिलाए, रुकू में जब जाए तो इत्मीनान से, सजदे में जाए इत्मीनान से। जब इस तरीके से मोमिन मुसलमान नमाज पढ़ेगा तो फिर कुरान जो कहता है, कुरान की बात कभी नहीं झूठी हो सकती, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कभी नहीं झूठी हो सकती। कुरान कहता है इन्नस सलात तन्हा अनिल फहशा, मुफस्सिरीन ने लिखा है लोग परेशान होते कि मैं गुनाह कैसे छोड़ूं, मेरा गुनाह नहीं छूट रहा, कोई नुस्खा बताओ, कोई फार्मूला बताओ, कोई तस्मीह बताओ। सारी तस्मीहात कोई काम नहीं आएगी जब तक मुसलमान नमाज को कायम करने वाला नहीं बनेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके फिर उलमा ने तरीके लिखे हैं कि अगर तुम्हें हकीकत में इसलिए कि बंदे को अल्लाह से लेना है, अपनी ज़रूरतें पूरी करना है, अल्लाह से ताल्लुक बनाना है, उसका एक ही सबसे बड़ा सबब है, वो है नमाज। जंगे बदर बोल रहे थे मास्टर साहब, बोलो, वो बड़ा लंबा उनवान है, किसी वक्त बाद में अर्ज करेंगे। वो जंगे बदर में भी जो अल्लाह की मदद हुई ना, वो इसीलिए हुई कि वो लोग नमाज कायम करने वाले थे। दुनिया में आप तारीख उठाकर देखो इस्लामी मुजाहिदीन की, जब भी अल्लाह ने आसमान से फरिश्तों को उतारा है और मुसलमानों की मदद की है, तो वो मुसलमान हमारी तुम्हारी तरह नहीं थे जिनकी नमाज के लाले पड़े हुए। एक ज़माना था मुसलमान तसव्वुर ही नहीं कर सकते थे कि नमाज छोड़ी जा सकती, नमाज घर में पढ़ी जा सकती, ये गुमान में नहीं आता था मुसलमानों के। सब कुछ चल सकता, नमाज नहीं छूट सकती, नमाज घर में नहीं पढ़ी जा सकती। इसीलिए अगर पक्का नमाजी बनना है, नमाज से फ़ायदा उठाना है, अल्लाह से ताल्लुक कायम करना है, तो नमाज को कायम करना सीखे। वो कैसे होगा? सबसे पहले हुजूर की नमाज को पढ़ें सीरत के अंदर कि आपकी ज़िंदगी में नमाज का अहतमाम क्या था। अभी देखो हालात ख़राब है, लोग इसको खुशी समझ रहे हैं, ये बदली का मौसम, ये गरज, ये कड़क, ये खुशी नहीं है। हदीस में है अल्लाह के नाराज़गी की अलामत होती है बेमौसम बारिश का होना। अल्लाह के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब कभी ऐसा मौका पेश आता, हुजूर और आपके सहाबा मस्जिद दौड़े चले आते, नमाज की नीयत बांधते, अल्लाह से ताल्लुक कायम करते। हालांकि हुजूर का ताल्लुक तो 24 घंटे अल्लाह से जुड़ा हुआ था, आप पर वही नाजिल हो रही, तो जो बातिनी ताल्लुक जुड़ा हुआ था, ज़ाहिरी ताल्लुक भी नमाज के ज़रिए जोड़ लेते थे, उम्मत को तालीम दी। लेकिन अभी इतना सब कुछ हो रहा, नफिल नमाज के लिए कोई मस्जिद में आए तो बहुत दूर की बात, महल्ले में कितने अफराद ऐसे मिलेंगे आपको जिन्होंने फ़र्ज़ी नहीं पढ़ी, और कितने लोग ऐसे मिलेंगे जो फ़र्ज़ पढ़कर चले गए, वितर और क्या नाम है तरावीह नहीं पढ़ी, और दिल पर जूं भी नहीं रेंग रही कि हम अल्लाह की नाफरमानी कर रहे, और उसके बाद जलसे जुलूस में हाजिर होते हैं और यूँ समझते हैं कि कल सुबह फरिश्ते हमारी मदद को आने वाले। नहीं आएंगे, कयामत तक नहीं आएंगे, जब तक मुसलमानों की अक्सरियत, बल्कि कुल के कुल मुसलमान 100% नमाजी नहीं बनेंगे। अल्लाह की मदद और नुसरत के ख्वाब देखना उम्मत को बंद करा दे। ये झूठे वादे हैं कि नमाज छोड़ रही है उम्मत, और ये झूठे वादे हैं कि नमाज का अहतमाम नहीं है। कितनी भी बड़ी भीड़ जमा कर लो, खुदा की कसम अल्लाह की मदद और नुसरत आ ही नहीं सकती। उम्मत इस ज़माने में नमाज को ना बयान करती है ना नमाज को सुनती है। हर घर में आपको 10-15 अफराद अगर मौजूद हैं तो उस 10 में से 5-7 ज़रूर ऐसे मिलेंगे जो बिल्कुल नमाज नहीं पढ़ते, और जो 5-7 पढ़ते हैं उसमें से 3-4 ऐसे मिलेंगे जो नमाज का अहतमाम नहीं करते, और जो 1-2 नमाज पढ़ते हैं वो नमाज कायम नहीं करते। घर घर का मसला ये, तो घर घर अल्लाह के अज़ाब को दावत देने में लगा हुआ है।
नमाज छोड़ना ये गोया के अल्लाह के अजाब को दावत देना है। उलमा ने लिखा है इलाके में अगर नमाज नहीं हो रही है, मुसलमानों का इलाका है, तो मुसलमानों को हुक्म है कि उनसे जिहाद करो। फिर किन से जिहाद करो? गैरों से नहीं, मुसलमान इलाका है और मालूम है कि पूरे इलाके में कोई नमाज नहीं पढ़ता है, तो फिर इन मुसलमानों का जो नमाज पढ़ने वाले हैं वो कहता है कि गैरों को छोड़ो, पहले इनसे जिहाद करो, तलवार के जरिए इनको नमाज पर खड़े करो। इसीलिए सहाबा के जमा सहाबा की नमाजों के वाकयात पढ़ो। अगर नमाजी बनना है, हम तो मेहनत का मैदान ही छोड़ दिया हमने, कैसे बनेंगे नमाजी? हुजूर व फजाइल आमाल हजरत शेख ने लिख दी, उसमें भी 10-15 लोग पढ़ते हैं और कुछ को ये एतराज होता है कि हमेशा से वही पढ़ी जा रही, नमाजी बनने का ख्याल नहीं है। कुछ सहाबा के वाकया तो आदमी खुद भी सीरत उठाकर देखे और हुजूर की नमाज की जिंदगी देखे कि आपको नमाज से कितना लगाव था। रात की तन्हाई होती, आपके पास बीवी मौजूद है, उठ जाते, खड़े हो जाते, हालांकि कई मर्तबा कुरान की आयत, कई मर्तबा के अकीदा है कि सारे अम्बिया की अल्लाह ने मगफिरत कर दी है, मासूम है। नमाज पढ़ रहे, हजरत आयशा मना कर रही कि आप इतनी इबादत करते हैं, पैरों पर वरम आ जाता है, सूज जाते हैं। हुजूर जवाब दे रहे, अफला अकूनु अब्दन शकूरा, मैं अल्लाह का शुक्र गुजार बंदा ना बनूं? आज उम्मत से नमाजी छूट गई। लोगों को दीन की दावत इस अंदाज में दी जाती है कि नमाज की कोई अहमियत नहीं है। नमाज की तुम्हारे दीन के इस काम में, नाउज बिल्ला, नमाज की इतनी अहमियत नहीं है। दूसरे काम जमा हो जाओ, जुड़ जाओ, बयाना सुनो, इसकी अहमियत है, नमाज की इतनी अहमियत नहीं है। इस तरीके से एक दिमाग उम्मत का, सोच उम्मत की बना दी गई, तो इसको बदलना है कि नहीं, नमाज का जब मसला आ जाए, आप सहाबा की सीरत तो पढ़कर देखो, अजान हो जाती तो वो अपनी औलाद को, अपनी बीवी बच्चों को भूल जाते थे कि तुम सब अब एक तरफ, ऐसा हाल था। अभी तो अजान किसको कहते हैं, एक जमाना था कि अजान पर लोग, पहले टीवियां चलती थी तो आवाज कम कर देते थे, गाने का आवाज कम कर देते थे, जो ज्यादा रहते थे बेचारे वो कम से कम उतनी देर के लिए बंद कर देते थे टीवी, और जो कम वाले थे वो क्या करते, कम कर देते थे। अब तो अजान होती है, आप अंदाजा लगाओ, चौक चौराहे में घूमो, कोई बात करना बंद नहीं करता, किसी के वॉकमैन लगे हुए तो वॉकमैन नहीं निकालता, कोई एहतराम ही नहीं बचा नमाज का, अजान का। तो जब अजान का ही नहीं बचा तो नमाज तो उसके आगे की चीज है। तो इसलिए इस पर मेहनत की जरूरत है कि हम सब हकीकी नमाजी बने, अल्लाह से दुआ भी करें, कोशिश भी करें, जब नमाज पढ़े तो ये दुआ करें कि अल्लाह मुझे वो नमाजी बना दे जिसका तू मुतालबा करता है। तो नमाज को कायम करना सीखना है। वाकीमुस्सलाह, अल्लाह फरमाते हैं उन अहले किताब से कि तुम ईमान लाकर नमाज कायम करो। अब नमाज ऐसी चीज है, हुजूर की जिंदगी में आप देखेंगे, सहाबा की जिंदगी, अब लंबा मौजू है बहुत नमाज का। वातुज जका, दूसरी चीज फरमाई जक़ात अदा करो, जक़ात अदा करो। जक़ात किसे कहते हैं? जक़ात के लुगवी माना आते हैं, जक़ात कहते हैं बढ़ने को और पाक होने को, ये तो उसके लुगवी माना, इस्तिलाह शरीयत की इस्तिलाह के अंदर कहते हैं एक खास मिकदार का आदमी जब मालिक हो जाता माल का, तो उस पर एक मुतअद्दद यानी गिनी चुनी रकम जो अल्लाह की तरफ से मुतय्यन है, यानी 40% उस मालदार के माल में से उस 40% माल के निकालने को ज़कात कहते हैं। और ज़कात बड़ा ऊंचा अमल है, ज़कात से माल बढ़ता भी है और ज़कात से माल पाक भी होता है। वाकीमुस्सलात वातुज़्ज़कात वरकऊ मअर राकिईन, और फरमाया रुकू करो रुकू करने वालों के साथ। ये किसको फरमा रहे? अल्लाह अहले किताब को। यहां मुफस्सिरीन ने लिखा है जो लोग हुजूर पर ईमान नहीं ला रहे थे, हम दो अंदाज में बात करेंगे, एक तो उस जमाने की और एक इस जमाने की। उस जमाने में जो अहले किताब इल्म वाले थे, जो अल्लाह के नबी पर जानने के बावजूद ईमान नहीं ला रहे थे, उसकी वजह क्या बनी? पीछे हमने कल पढ़ा था कि एक तो हसद वजह थी,
और दूसरी दो वजह मुफस्सिरीन ने और लिखी है जिसकी वजह से वो जानने के बावजूद हुजूर पर ईमान नहीं लाए। उसमें से पहली वजह बनी हुब्बे माल, माल की मोहब्बत, और दूसरी वजह बनी हुब्बे जाह, रुतबा और मर्तबे की मोहब्बत। ये दो बीमारियां बड़ी संगीन हैं, बड़ी ख़तरनाक हैं। उस ज़माने के अहले इल्म, बड़े बड़े उलमा हुजूर पर ईमान लाने से रुक गए इसलिए कि उनमें ये दो बीमारियां पैदा हो गई थी, हुब्बे जा और हुब्बे माल, रुतबे की मोहब्बत, माल की मोहब्बत। अल्लाह ने उसका इलाज बताया है कि देखो तुम्हारे माल की मोहब्बत, हुब्बे जाह का इलाज नमाज है और हुब्बे माल का इलाज ज़कात है। माल की मोहब्बत का इलाज ज़कात है, रुतबे की मोहब्बत का इलाज नमाज है। इसलिए कि उनको खदशा था उस ज़माने के लोगों को कि अगर हम हुजूर पर ईमान ले आएंगे तो हमारी आवक बंद हो जाएंगी दूसरी तरफ से। उनका अपना जहन था तो फिर हम जिएंगे कैसे, हमारी ख्वाहिशात, हमारी लज्जतें पूरी कैसे होंगी, ये खदशा था। अल्लाह ने उसका जवाब दिया, आगे इसमें आएगा भी, वस्तईनु बिस्सब्री वस्सलाह, फरमाया नमाज और सबर से अल्लाह की मदद तलब करो। नमाज पढ़ो और सबर करो। सबर से ये होगा कि तुम्हारी ख्वाहिशात रुक जाएंगी, तो तुम्हारी जब ख्वाहिशात रुक गई, अंदर से डिमांड आना बंद हो गई, तो फिर अब तुमको दूसरों के माल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, दूसरों से नाजायज नाहक लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ख्वाहिश तुम्हारी दिल में है नहीं, तुम्हारी ज़रूरत कम पैसों में पूरी हो जा रही, तो अब तुम वो गुनाह नहीं करोगे जो पहले करते थे कि अल्लाह का हुक्म छुपा लिया और दूसरों से, मालदारों से पैसे ले लिए। ये तो इलाज हो जाएगा सब्र के ज़रिए माल का। और यूँ फरमाया फिर नमाज पढ़ो एहतमाम के साथ। जब नमाज पढ़ोगे तो जो तुम्हें चाहत है मर्तबे की, तो नमाज अल्लाह ने ऐसी इबादत बनाई है कि इसमें डायरेक्ट सर ज़मीन पर रखवा देते, होगा तो तेरी घर का सेठ, होगा तो तेरे घर का पीएम सीएम जो भी है, लेकिन हमारे दरबार में तुझे सर हमारे यहाँ नीचे रखना है। आप अंदाज़ा लगाओ, दूसरे के सामने हम झुकना गवारा नहीं करते, थोड़ा सा मुंडी, लेकिन अल्लाह क्या बोलते, यहाँ थोड़े से काम नहीं चलेगा। जब तक तुम्हारी पेशानी यहाँ कदमों में नहीं होगी तब तक हम तुम्हारी नमाज को नमाज ही नहीं मानेंगे। इसीलिए नमाज तमाम इबादतों को जामे है। अल्लाह ने जितनी इबादतें रखी है ना, नमाज के अंदर सब के सब शामिल है, सारी इबादतों को जामे है नमाज। इसीलिए आप जहां भी अल्लाह को कट शॉर्ट में बयान करना होता है वहां एक ही चीज़ अल्लाह बयान करते, नमाज। नमाज में सारी इबादतें आ जाती। ये तो उस ज़माने के लोगों ने, उस ज़माने के अहले किताब ने इस्लाम पर अमल नहीं किया, ईमान नहीं लाए, उसकी वजह यह बनी थी ख्वाहिश और लालच। उसका इलाज दिया था सब्र और नमाज। अब हमारे ज़माने पर हम इसको देखते हैं, आपने हदीस की तालीमात सुनी होगी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बाजार में जाना नहीं, जाना तो बकदरे ज़रूरत, बवक्ते ज़रूरत, जब तुमको ज़रूरत हो तभी जाना और जितनी ज़रूरत हो उतने ही देर के लिए जाना, वापस आ जाना। ठीक है, ये तो बाज़ार वो है जो मार्केट सजी हुई, वहाँ का हाल ये, इसलिए कि तुम बाज़ार में जब ला महाला घूमोगे, ये दिख रहा, ये दिख रहा, ये दिख रहा, तो फिर अब तुम्हारे दिल में ख्वाहिशात पैदा होगी, और उस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए जेब में रकम नहीं है। दिख रहा है कि यार ये बड़ी चीज़ अच्छी नज़र आ रही, कितने की है, उसने कह दिया 3000 की, 1500 है, तो अब ज़रूरत नहीं थी, ख्वाहिश पैदा हुई बस कि ये लेता हूँ। अब उस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए तुम्हारे अंदर अल्लाह ने सब्र का मादा रखा, उसके खिलाफ अमल शुरू हो जाएगा तुम्हारा। कोई धोखा देगा, कोई झूठ कहेगा, कोई नाहक तरीके से कमाना शुरू करेगा। ये तो बात हुई उस मार्केट की जो बाहर सजी हुई है, अब बातिल ने मेहनत करके वो मार्केट हमारे तुम्हारे हाथ में दे दिया। कैसे, फ्लिपकार्ट, अमेजोन, और क्या है, मीशो, कितनी वेबसाइट है। हर आदमी बैठा हुआ है जो जानकार है, वो लगा दिया उसने फ्लिपकार्ट पर, देख रहा मोबाइल कौन सा आया,
चीज कौन सी आई, बाजार में ही घूम रहा है वो, अब उसको वहां जाने की जरूरत नहीं। अब वो देख रहा, अब देख रहा मेरे जेब में तो 4000 है, ये मोबाइल तो 8000 का है, 4000 कहां से लाऊं। अब कर्जा मांगेगा, सूद से रकम लेगा या कुछ और करेगा, इसलिए कि दिल में ना ख्वाहिश, जरूरत नहीं थी वो। दुनिया जो अल्लाह ने बनाई है ये जरूरत पूरी करने की जगह है, ख्वाहिश पूरी करने की जगह नहीं है। मुसलमान क्या लगे हुए हैं, ख्वाहिश पूरी करने में। इसीलिए जो सबर बार बार अल्लाह तालीम देते हैं वो सबर हाथ से छूट जाता। कुरान में अल्लाह ने एक जगह क्या फरमाया, इन्नमा युवफ़स्साबिरून अजरहुम बिगैर हिसाब। आज तुम अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने से रुकोगे, सारी इंसानियत को अल्लाह फरमा रहे हैं, आज अगर तुम अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने से रुकोगे, कल अल्लाह मालूम है कितना बदला देंगे। इन्नमा युवफ़स्साबिरून अजरहुम, अल्लाह सब्र करने वालों का बदला उन्हें देंगे बिगैर हिसाब, अनलिमिटेड, तुमको मालूम ही नहीं कितना मिलेगा, इतना अल्लाह देंगे सब्र करने पर। लेकिन सब्र बातिल ने मेहनत करके, उनको मालूम है कि ये बुनियाद इससे पड़ी हुई है कि आदमी में जब सब्र नहीं रहेगा, ख्वाहिशात जन्म लेंगी, तो फिर अब हमने जो दूसरी चीजें मार्केट में फैला रखी है उस पर मुसलमान मुलव्विज होगा, कोई धोखा देगा, कोई चोरी करेगा, कोई ख्वाहिशात पूरी करेगा। आप बाजार में घूमो, अभी जाओ मोहम्मद अली चौक और पूरा गांधी रोड, आपको मुसलमान की दुकान मिलेगी, वहां रोजेदार नहीं मिलेंगे, एक भी नहीं मिलेगा रोजेदार। मैं गया आज तो मेरे को अंगूर देने लगाओ, लो खाओ, मुसलमान की दुकान। तो दिल में झटका लगा कि ये देखो, खुद के बारे में नहीं सोच रहा तो मेरे को तो देख के भाई कुर्ता पजामा पहने हुए, कम से कम उसको वो समझ रहा कि जैसे मैं रोजेदार नहीं हूं वैसे ये भी रोजेदार नहीं होंगे। इतना तो मुसलमान गिर गया नीचे, कितने लोग गिर गए ऐसा कि रोजा नहीं रखते, पूरी औरतें घूम रही, एक को भी रोजा नहीं, किसी के हाथ में पानी की बोतल, किसी के हाथ में कुछ और। ये मुसलमानों के रूहानी तौर पर मरने की अलामत है। एक जगह पढ़ने में आया था, एक बीमारी होती थी सक्ता, सक्ता का एक बीमारी, एक बुजुर्ग का वाक्य, एक आदमी का वाक्य लिखा हुआ है कि उस पर सक्ता तारी हुआ। जैसे कोमा रहता ना, तो कोमे में तो थोड़ा सा आंखें खुलती, सक्ते में सब बंद हो जाता, कुछ भी नहीं रहता। ये वाकया हम सुना रहे दो तरीके से, एक तरीका तो वो वाकया नकल किया है कि वो आदमी को सख्तातारी हुआ, उसको बुलाए हकीम साहब को, डॉक्टर साहब को, उसने देखा नब्ज, उसने कहा कि मर गए, तो बेटों ने रिश्तेदारों ने देखा कि मर गए, तो मरने के बाद वही होता, गुसल दिए, कफनाए और उसके बाद गढ़ा खोद कर कब्र में दफना दिए, वो मरा थोड़ी था। वो उसको बाद में एक दो दिन के बाद में वो सक्ता जो तारी था वो खत्म हो गया, जब देखा उसने कब्र के अंदर में तो आवाज देने लगा, वहां से चिल्लाने लगा, चीखने लगा। जाहिर सी बात है मरा नहीं था तो फरिश्ते भी नहीं आए, चीखने चिल्लाने लगा कि मुझे निकालो। बाजू वालों ने देखा, कह रहे भाई कब्र में से आवाज आ रही, तो पहले तो बाजू वाले ही भाग गए। बड़ी मुश्किल से वो कब्र से निकला, मट्टी उट्टी झटका, कफन सही किया, घर पर आया बेटे के पास। जब घर पर आया तो जितने घर में लोग थे, बीवी बच्चे वच्चे, सब कहने लगे भूत आया भूत। अरे वो कहने लगा कि अरे मैं तेरा बाप हूं। उसने लगा बाप के अंदर से डंडा लाया, जब मारा जोर से सर पर, तो पहले नहीं मरा था अब मर गया, पहले नहीं मरा था अब मर गया। कहने लगा कि हो ही नहीं सकता, तो दुनिया का तो ये हाल है कि अगर तुम एक मर्तबा कब्र में चले गए, वहां से लौट कर आ भी गए ना, तो तुमको दुनिया वाले एक्सेप्ट नहीं करेंगे, कबूल नहीं करेंगे, वो कहेंगे नहीं ये जिन्नात या शैतान है, इसको मार दो। तो सक्ता, एक तो ये वाकया सुनाया मैंने, उसी पैसे में अर्ज कर रहा कि सक्ता एक बीमारी रहती, तो पहले जो माहिर लोग रहते थे उसकी अलामत ये रहती थी जानने की कि उसके नाक के पास में कांच रखो, तो उससे क्या होता था, वो बारीक बारीक जो सांस चलती वो कांच पर उसके असरात दिखते थे, जिससे मालूम होता था कि मरा नहीं, इस पर सकता तारी अभी, ये अलामत थी। तो वो लिखने वालों ने लिखा है कि वो अलामत पहचानने की जिंदा है करके। ऐसे ही फरमाए, अगर मुसलमान कौम को देखना है कि ये रूहानी तौर पर जिंदा है कि मर गई, इसकी अलामत ये है कि रमजान में इनके गली कूचों के अंदर जाकर देखो, अगर रमजान की कदर व कीमत बाकी है, लोग एहतराम करते हैं कि नहीं रमजान है, पानी नहीं पीना, खाना नहीं खाना, एहतियात करना, नहीं रोजा है तो भी छुप कर रहना,
अगर ऐसा माहौल कायम है मुसलमान बस्ती में चौक चौराहे पर, तो यूं समझ जाओ कि रूहानी तौर पर अभी मुसलमान जिंदा हैं। और अगर ऐसा कुछ नहीं है, खाने वाले खा रहे हैं, चाय पीने वाले पी रहे हैं, औरतें रोज़ा छोड़ रही हैं, तो फिर यूं समझ जाओ कि रूहानी तौर पर भी मर गए। यही वो वक्त था कि गुज़िश्ता ज़माने में ऐसे लोगों के लिए अल्लाह नबी भेजा करते थे कि जाओ इनको हिदायत दो, अगर ये मान जाएंगे तो ठीक है, नहीं मानेंगे तो इनको हम हलाक कर देंगे। लेकिन अब चूंकि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ने नबूवत का सिलसिला ख़त्म कर दिया, इसलिए नबी नहीं आएंगे, अल्लाह ने उसकी जगह कुरान और हदीस रखी है, इसलिए हमको तौबा करने की ज़रूरत है, लौटने की ज़रूरत है। तो आपने ये दो तरीके से हमने अर्ज़ किया कि जब ख्वाहिशात, आदमी इधर उधर घूमेगा, मोबाइल में बेजा बिला ज़रूरत चीज़ें देखेगा तो ख्वाहिशात जन्म लेगी, ख्वाहिशात जन्म लेगी तो वो सब्र जो है वो छूट जाएगा हाथ से, और जब सब्र छूट जाएगा तो फिर उसको बहकाना शैतान के लिए, नफ्स के लिए बड़ा आसान है। इसीलिए अल्लाह ने इलाज बताया है। क्या इलाज बताया? वो यही, नमाज एहतमाम से पढ़ो तुम्हारी ख्वाहिशात दबेगी, सब्र करो तुम्हारी ख्वाहिशात दबेगी, और ये यकीन रखो कि तुम्हें एक बदला मिलने वाला है दुनिया में अपनी ख्वाहिशात ना पूरा करने की वजह से, कल कयामत के दिन तुम्हें बदला मिलने वाला है। हदीस में है ना, जो लोग दुआ मांगते हैं उनकी दुआ बज़ाहिर ऐसे लगता कबूल नहीं हुई, कल कयामत के दिन अल्लाह बुलाकर उनकी दुआएं गिना कर देंगे। तो दुआ करने वाला तमन्ना करेगा, काश दुनिया में मेरी कोई दुआ कबूल ना होती, इल्ला इतना बेहतरीन बदला अल्लाह आखिरत में अता फरमाएंगे। तो फरमाया नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो, वरकअउ मअर राकिईन, और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। हालांकि नमाज का बयान आ गया, फिर अल्लाह फरमा रहे रुकू करने वालों के साथ रुकू करो, इसलिए कि फरमाया जमात के साथ नमाज पढ़ो, और जमात के साथ नमाज पढ़ने के लिए रुकू का लफ्ज़ अल्लाह ने इसलिए इस्तेमाल किया कि यहूदियों की नमाज जो होती थी उसमें रुकू नहीं था, और दूसरा मसला ये था कि वो जमात से नमाज नहीं पढ़ते थे, ये दो बातें उनकी नमाज में नहीं थी। अल्लाह ने ये उम्मत मुहम्मदिया को इनायत किया, इसलिए फरमाया कि नमाज भी पढ़ो और जमात से पढ़ो। मुफस्सिरीन ने, मुहद्दिसीन ने अहादीस की रोशनी में लिखा है कि जमात से नमाज पढ़ना जुम्हूर उलमा के नज़दीक सुन्नत मुअक्कदा है, और बाकी दिगर उलमा के नज़दीक वाजिब है। क्या है? वाजिब है, बग़ैर जमात के उनके यहाँ नमाज ही नहीं होती। अपने यहाँ देखो ना, कितनी रमज़ान के अंदर लोग बग़ैर जमात के नमाज पढ़ रहे, जबकि रमज़ान में माहौल बना हुआ होता, तो बग़ैर जमात के नमाज ही नहीं होती। मुझे और आपको ख्याल ही नहीं है, वो जहन में बैठा हुआ कि हो जाती, इसीलिए घर से निकलना दुश्वार है। तो इसीलिए हदीस में है कि नमा मस्जिद के करीब में रहने वाला, ला सलात लिजारिल मस्जिद इल्ला फिल मस्जिद, मस्जिद के पड़ोसी की नमाज तो मस्जिद में ही होती है, घर में होती ही नहीं। कितनी लंबी हदीस है, नाबीना शख्स हुजूर से इजाज़त मांग रहे कि या रसूल अल्लाह आँखों से अंधा हूँ, कोई ले जाने वाला नहीं है, क्या मैं घर पर नमाज पढ़ लूँ? हुजूर ने उससे कह दिया कि ठीक है पढ़ लेना। वो जा रहा था, फिर आवाज़ दी कि इधर आओ। फरमाया अजान की आवाज़ तुम्हारे घर तक जाती है? हाँ जाती है। फरमाया फिर तो तुम्हें मस्जिद में ही आकर नमाज पढ़ना पड़ेगा। नाबीना को यूँ कहा कि मस्जिद में आकर कहो, यहाँ तो बीना जिनको आँखें हैं वो भी मस्जिद में आकर नमाज नहीं पढ़ते, ज़रा ज़रा बहाने से घर पर नमाज पढ़ लेते, भले से वो नमाज हो जाती है लेकिन उसका जो फायदा है वो हासिल नहीं होगा। तो बहरहाल इसलिए नमाज को जमात के साथ पढ़ने का एहतमाम करें, इसकी आदत डालें। उसके बाद अल्लाह फरमाते हैं तामुरून अन्नास बिल बिर्रि व तंसून अनफुसकुम व अंतुम तत्लून अल किताब अफला ताकिलून। ये भी खास तौर से उन्हीं को फरमाया, अहले किताब को, यहूद और नसारा को, कि क्या तुम लोगों को हुक्म करते हो भलाई का और खुद अपने आप को भूल जाते हो, हालांकि तुम किताब पढ़ते हो, यानी तौरात और इंजील के पढ़ने वाले हो। अफला ताकिलून, क्या तुम अकल से काम नहीं लेते? उनके पास यानी मदीना के अंदर यहूद नसारा के पास में कुछ लोग इनके इस्लाम में दाखिल हो गए, उलमा जो थे, जानकार जो थे, वो इस्लाम में दाखिल नहीं हुए, जो कम जानने वाले थे वो हुजूर पर ईमान ले आए। तो वो रिश्तेदार उनसे आके पूछते कि हम तो हुजूर पर ईमान ले आए, बताओ हुजूर बरहक है कि नहीं?
तो वो अपने रिश्तेदारों से कहते कि नहीं हुजूर बरहक नबी है, आखिरी नबी है, ईमान ले आए, बहुत अच्छा किया तुमने। और फिर उनसे कहते कि तुम क्यों नहीं ईमान लाते, तो कहते नहीं हमारा छोड़ो, अगर हम ईमान ले आएंगे तो वही हमारी दुकान बंद हो जाएगी, इसलिए हम नहीं ईमान लाते। कुरान कहता है अतअमुरून अन्नास, लोगों से कहते हो बिल बिर, भलाई का, कि बहुत अच्छा किया तुमने ईमान लिया है, वतनसौना अनफुसकुम, अपने आप को भूल जाते हो, हालांकि तुम किताब यानी तौरात पढ़ते हो, तौरात के अंदर इंजिन के अंदर लिखा हुआ था हुजूर के बारे में, सब मालूम है आपको, फिर भी नहीं ईमान लाते। क्या तुम्हें अकल नहीं? अकल के माना आते हैं रोकने के, अकल को अकल इसीलिए कहते हैं कि वो बुरी बातों से रोकती है, और जिसकी अकल उसको बुरी बात से ना रोके तो वो अकलमंद नहीं है, वो बेवकूफ़ है। कुरान और हदीस की निगाह में तो बेवकूफ़ है, भले वो अपने आप को कहे कि मैं बड़ा अकलमंद हूँ, उसकी अकल उसको हराम से, उसकी अकल उसको झूठ, गीबत, जिना, बुग्ज़, ये सारी बीमारियों से यानी बुराइयों से नहीं रोक रही है, तो फिर उसको अल्लाह की निगाह में अकल नहीं है। दुनिया वाले भले उसको अकलमंद समझे। यहाँ इसी आयत की तफसीर में मुफस्सिरीन ने लिखा है कौल और फेल में तजाद, ये नहीं होना चाहिए। कौल और फेल में तजाद का मतलब ये है कि जो बोलो वो करो, ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो बोल रहे उस पर खुद ही अमल नहीं है। यहाँ दो बातें हैं, ये हमारे लिए बड़ा ख़तरनाक है, ये बयान करना जो मसला है ना, ये बड़ा कठिन मसला है। मेरा तो दिल नहीं बोलता लेकिन मजबूरी है, इसलिए कि हदीस में है कल क़यामत के दिन मेराज के अंदर जब हुजूर को आसमानों पर ले जाया गया, आपको जन्नत जहन्नम की सैर कराई गई, तो आपने जहन्नम में देखा कुछ लोगों का होठ और जबान कैंची से काटी जा रही। हुजूर ने पूछा कि ये क्या माजरा है, इनको ऐसी सज़ा क्यों मिल रही? फरमाया ये वो लोग हैं, ये वो वाइज और बयान करने वाले हैं जो दूसरों को तो समझाते थे भलाई करो और ख़ुद अमल नहीं करते थे। अल्लाह हिफाजत फरमाए इस। तो एक जगह हदीस में है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहन्नम में एक शख्स को डाला जाएगा, जब वो जाएगा जहन्नम में तो उसकी बदबू से अहले जहन्नम भी परेशान हो जाएंगे और कहने लगेंगे कि बदबूदार शख्स कौन आ गया। तो जवाब मिलेगा कि ये शख्स वो है, ये वो वाइज है, बयान करने वाला, लोगों को दीन की बात बताने वाला, जो दूसरों को बताता था खुद अमल नहीं करता था। कौल और फेल में इसके तजाद था, जिसके कौल और फेल में तजाद हो उसकी इतनी भयानक सज़ा है, ये तो ये मालूम हो गया। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि अगर आदमी खुद अमल ना करे तो दूसरे को दावत भी ना दे, दो काम अलग अलग है। बाज़ लोग इस आयत की वजह से यूँ कहते कि बयान ही नहीं करना चाहिए, नहीं, वाइस को बेअमल नहीं होना चाहिए, ये मतलब नहीं है कि बेअमल को वाज नहीं कहना चाहिए, बेअमल है तो यूँ नहीं कह। बहुत से लोग बोलते ना अरे पहले अपने घर को तो सुधार लो, बयान करने वालों को ताना दे देना, पहले खुद तो सुधर जाओ, तुम्हारी नमाज तो देखो, नहीं, दो काम हर आदमी पर है, अपनी जात से जितना इल्म दीन का हासिल किया उस पर अमल करना, इसके बारे में अलग पूछ होगी, और दूसरा है दूसरे को उस दीन की दावत देना। अगर छे उस दीन की बात पर खुद अमल नहीं करता तब भी दूसरे तक पहुँचाए, दोनों के बारे में अलग अलग सवाल होगा। इसलिए हाँ, कोशिश ये करनी चाहिए कि जो बयान करो उस पर खुद भी अमल करो, इसकी बात ही कुछ और रहती। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा सारे के सारे ऐसे थे जो बोलते थे उस पर खुद भी अमल करते थे, तो मजमा सुनने वाला उसको फौरन कबूल कर लेता था। आज हमारे ज़माने के अंदर बयान करने वाले बयान करके चले जाते, दिलों पर असर क्यों नहीं होता? या फिर दीन की बात करने वाले दीन बात करके चले गए, असर क्यों नहीं होता? इसलिए कि वो खुद उस पर अमल करने वाले नहीं होते अक्सर, तो इसलिए इसकी कोशिश करना चाहिए। हाँ, बयान करने वाले के लिए नुस्खा ये है दीन की बात बताने के लिए कि जिस दीन की बात पर अमल दुश्वार हो रहा है उसकी कसरत से दावत दो। मौलाना अशरफ अली थानवी कहते हैं कि जो दीन की या जो सुन्नत मेरे अंदर नहीं होती तो मैं जुमे के बयान में उसको एकदम शिद्दत के साथ बयान करता। तो अल्लाह ने इसमें यह तासीर रखी कि जब तुम दूसरे को शिद्दत के साथ उस अमल की दावत दोगे तो फिर तुम्हारा नफ्स उस अमल के करने के लिए तैयार हो जाएगा। तो बहरहाल
अतअमुरून अन्नास, यूं फरमा उनके लिए भी, और कुरान चूंकि कयामत तक के लोगों के लिए, तो उनको ये दावत दे रहा है कि तुम्हारे कौल और अमल में तजाद नहीं होना चाहिए, कौल और अमल ये दोनों बराबर होना चाहिए। वस्तईनु बिस्सबरी वस्सलाह, और चूंकि ये दुश्वार काम है, बयान करना और फिर उस पर अमल करके दिखाना मामूली काम नहीं है, ये दुश्वार है, मुश्किल है, इसलिए फरमा इसको कैसे हासिल करोगे, इसका क्या इलाज है, फरमा इस्तेआनत मदद तलब करो, नंबर एक सबर के जरिए, नंबर दो सलात नमाज के जरिए, नमाज पढ़ो एहतमाम से और सबर की कैफियत अपना कर रखो, तो इंशाअल्लाह तुम्हारे लिए कौल और फेल दोनों बराबर हो जाएगा। हाँ व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशीईन, ये बात है कि यह इलाज थोड़ा सा दुश्वार है, ये इलाज थोड़ा सा दुश्वार है, इन्नहा लकबीरतुन ये दुश्वार है, यानी नमाज का और सबर का अपनाना गिरा है, दुश्वार है, इल्ला अलल खाशीईन, मगर जो खुशु करने वाले हैं, अल्लाह से डरने वाले हैं, आजिजी करने वाले हैं, तवाजो करने वाले हैं, उनके लिए दुश्वार नहीं है। क्यों दुश्वार नहीं है? अल्लज़ीन यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम, इसलिए कि उनको यकीन है कि वो अपने रब से मिलने वाले हैं, और जिसका यकीन जितना मजबूत हो जाता उसके लिए पहाड़ के बराबर अमल भी आसान हो जाता। हम बारहा मिसाल देते, मजदूर के लिए 100 मंजिला 50 मंजिला बिल्डिंग पर काम करना क्यों आसान हो गया, हवा में काम करना क्यों आसान हो गया, ऐसी बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों के अंदर, पहाड़ों के अंदर, कोयले के अंदर काम करना क्यों आसान हो गया, इसलिए कि उनको यकीन है इसके बाद मिलने वाली उजरत पर कि अभी मुझे पेमेंट मिलने वाली है, काम आसान हो गया। तो यूं फरमाया ये दुश्वार तो है, पाबंदी से नमाज पढ़ना, सफर हजर में नमाज पढ़ना, सबर का दामन नहीं छोड़ना है दुश्वार, लेकिन जो नमाज, जो खुशु करने वाले हैं, अल्लाह से डरने वाले हैं, उसकी अलामत यह है कि वो अपने रब से मिलने वाले हैं, वअन्नहुम इलैहि राजिऊन, और उन्हें यकीन है कि वो अपने रब की तरफ लौट कर जाने वाले हैं, जहां अल्लाह उन्हें उनके आमाल का सिला और बदला देगा, अब उनके लिए आसान हो गया। इसीलिए देखो कि हमारे लिए जो काम दुश्वार जाता, जो मुत्तकी और अल्लाह के नेक बंदे रहते उनके लिए वो काम आसान, हमारे लिए एक पारा पढ़ना दुश्वार, और जो अल्लाह के मुकर्रब बंदे एक एक दिन में 15-15 पारे पढ़ ले रहे, हमारे लिए 20 रकात में खड़ा होना दुश्वार, और वहां देखो तो वो रात रात भर वक्त का बादशाह भी हारून रशीद 200 रकात नमाज पढ़ ले रहा, क्यों, उनको मालूम है कि अल्लाह की तरफ लौट कर जाना है। तो जिसका जितना यकीन मजबूत हो जाएगा, दीन पर अमल करना उसके लिए उतना ही आसान हो जाएगा। ये अल्लाह तबारक व तआला ने इन आयात के जरिए सारी इंसानियत की, मुसलमानों की रहनुमाई फरमाई है, ताकि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर इन सिफात को लाए, इन आमाल को अपनाए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला हमको भी सब्र और सलात का पाबंदी करने वाला बनाए। सुभानअल्लाह बिहम्दिही, सुभानकअल्लाहुम्मा वबिहम्दिका, व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन।